माँ की कसम देने वाले बहुत सारे यूट्यूबर को आज तक तुम लोगों ने देखा है, बट कुछ लोग होते हैं ना, हर चीज में अपना दिमाग लगाता है, और वो बंदा है प्रभात गेमर। पर उसे देखने से पहले मैं आपको बाकी यूट्यूबर्स की तरह माँ की कसम नहीं दूंगा और ना ही भगवान से दुआएं मांगूंगा, क्योंकि मैं तो मानता हूँ माँ ही भगवान होती है और भगवान हमेशा हमारे साथ है, तभी तो हम इस दुनिया में हैं। अगर आप भी ये बात मानते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट में यस लिख देना। हाँ भोसड़ी के, यही देखना बाकी था। मतलब ऐसे बिना फूले हुए गुब्बारे के बारे में क्या ही बात करे बताओ। साले ने माँ की कसम को एक लेवल ऊपर लेके चला गया और अपनी इज्जत को एक लेवल नीचे।